नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्ज़ाम सॉल्यूशन यूट्यूब चैनल पर। झारखंड हाई कोर्ट का जो टाइपिंग का जो नियुक्ति है, वह नियुक्ति का जो टाइपिंग टेस्ट आपका है, वह टाइपिंग टेस्ट का जो एग्ज़ाम आपका 22/8 यानी कि 22 अगस्त से 3 सितंबर तक होगा, ठीक है? जिसका एडमिट कार्ड आप 12 अगस्त से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है? अब देखिए, अगर इन केस किसी का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है तो आप 20/8 को, अब देखिए यहाँ पर लिखा है ना, 10 AM टू 5 AM तक आप वहाँ पर विज़िट करके प्राप्त कर सकते हैं एडमिट कार्ड, ठीक है। अब देखिए, हाई कोर्ट ने बहुत सारे आवेदन को रद्द कर दिया है, इसका लिस्ट जारी किया गया है। देखिए यहाँ पर लिस्ट ऑफ रिजेक्टेड कैंडिडेट्स का नाम जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि क्या क्या समस्याएं थी। प्रॉब्लम इन टाइपिंग सर्टिफिकेट इस नाम से है, ठीक है। प्रॉब्लम इन ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट, 10th सर्टिफिकेट, ये सब आपका दिया हुआ है। तो ये सब लिस्ट है। तो इसमें टोटल 1465 स्टूडेंट्स का लिस्ट जारी किया गया है। इसका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है। टेलीग्राम में नाम देख सकते हैं अपना, या फिर हाई कोर्ट का जो वेबसाइट है उसमें देख सकते हैं।